अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ उस पाक साथ से कि आप सब लोग अपने घरों में खुश व खुर्रम होंगे और अपनी फैमिली के साथ इंजॉय कर रहे होंगे। और अब तक यकीनन आपने अपना मुल्तानी किचन चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया तो जल्दी से बेल आइकन को क्लिक करें। आने वाली वक्तन फ़वक्तन रेसिपी आपको फ़ौरन मिलते से और आप उनसे लुत्फ़अंदोज़ हों। मुल्तानी किचन किसी लिहाज से पीछे नहीं जाता, यानी उसकी ख्वाहिश होती है कि आपको वो तमाम रेसिपीज़ बना सिखाएं जो आप अपने घरों में और किसी इवेंट वगैरह में भी बना सकें। इसी बात को मद्देनज़र रखते आज आपके अपने मुल्तानी किचन में बनने जा रहा है केक। जी, वो भी कोकोनट और पीनट केक। केक तो बहुत से खाए होंगे, मगर जो कोकोनट पीनट केक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप खुद भी इंजॉय करेंगे और आप अपने गेस्ट को, अपनी फैमिली मेम्बर्स को खिलाइएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। तो अब आते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, सबसे पहले मैंने लिए 2 एग। इसके येलो हिस्सा और वाइट हिस्सा ये मैंने दोनों सेपरेट कर लिए हैं। साथ लिए शुगर, आइसिंग शुगर, ये तकरीबन 1.5 कप है, यानी 1.5 कप। और मैदा 2 कप। दूध हस्बे ज़रूरत। और इसमें बटर, जो कि मैं फ्रेश बटर ले रही हूँ, ये तकरीबन 4 चम्मच। जी, पीनट यानी मूंगफली, इसे मैंने क्रश कर लिया है, आप देख सकते हैं। और बेकिंग पाउडर 1 चम्मच यानी 2 टीस्पून चाय के। और कोकोनट जो कि क्रश किया है। और वनिला एसेंस से तकरीबन 2 से 3 चम्मच। अब हम नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। सबसे पहले हम जो एग का वाइट हिस्सा होगा उसे बीट करेंगे अच्छी तरीके से। आप देख सकते हैं मेरा वाइट हिस्सा बीट हो चुका है। आप देख सकते हैं कितना फ्लॉपी हो गया है। अब इसमें साथ के साथ में शुगर, जो कि आइसिंग शुगर है, उसे थोड़ा थोड़ा डालती जाऊंगी और इसे मिक्स करती रहूँगी। इस तरीके से चीनी मैंने थोड़ी थोड़ी डालकर इसमें मिक्स कर ली है। अब मैं एग का येलो हिस्सा, जो कि मैंने 2 एग्स लिए हैं, वो शामिल करने लगी हूँ। वो डालकर मैं इसे मिक्स करूँगी इसमें, क्योंकि पहले मैंने एग का वाइट हिस्सा बीट किया, फिर उसमें आइसिंग शुगर बीट की। अब इसमें अच्छी तरीके से मैं इसका येलो हिस्सा बीट करूँगी। अब देख सकते हैं येलो हिस्सा भी इसका अच्छी तरह बीट हो गया है। और अब मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ अपना बटर डालकर मैं इसे बीट करूँगी। अब देख सकते हैं एग, आइसिंग शुगर और बटर हमारा अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। और कितना फ्लॉपी टाइप का ये है। अब मैं इसमें शामिल करने लगी हूँ वनीला एसेंस, जो कि तकरीबन 2 से 3 ड्रॉप इसमें ऐड किए हैं मैंने, यम्मी सा फ्लेवर में मिल सके। और अब मैं इसमें शामिल करने लगी हूँ अपना बेकिंग पाउडर। जी हाँ, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं। इस बात का ख्याल रखिएगा, मैंने बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा मैंने मिक्स कर। जितना आप इसे बेक करेंगे उतना ही फ्लॉपी, सॉफ्ट और मज़ेदार सा बनेगा। ये हमारा बीटर का काम फाइनल हो गया। तमाम चीज़ें मैंने बीट कर ली हैं। अब मैं इसमें शामिल करने लगी हूँ मैदा। जी, अब देखिए मिक्सर मेरा तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा मैदा डालकर और हैंड से इसे मिक्स करूँगी। और इस तरीके से सारा मैदा इसे मैदा को मैं मिक्स बीटर से बीट नहीं करी, इसे जस्ट मैंने मिक्स करना है, नॉट अ बीट। देख सकते हैं ये मैंने सारा मिक्स कर लिया है।
इसमें मैं थोड़ा सा ऐड करने लगी हूँ मिल्क, ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। ये आप देख सकते हैं हमारा कितना सॉफ्ट मिक्सर तैयार हो गया है। अब मैं इसमें डालने लगी हूँ अपना पीनट, जो कि मैंने क्रश किए थे, और थोड़ा से मैं डेकोरेशन के लिए बचा लूँगी, और साथ ही कोकोनट जो कि वो भी क्रश किया हुआ है। दोनों फ्लेवर को मैं मिक्स कर दूँगी और एक यम्मी सा केक जो कि कोकोनट और पीनट का बन भी जाता है वो हम मिल सके, जो कि हमारी रिक्वायर्ड है। एक मज़ेदार से हो जो कोकोनट और पीनट दोनों से जो ऑलमोस्ट सबको और ख़ुसूसन बच्चों को तो ख़ास तौर पर पसंद है। देख सकते हैं कोकोनट और पीनट मैंने इसमें अच्छी तरह मिक्स कर लिया। अब ये तमाम मिक्सचर मैं अपने पैन में डालूँगी जिसमें केक बनने जा रहा है। उसके पहले मैं ऑयल कर चुकी हूँ, आप देख सकते हैं। इसे मैंने प्रॉपर ऑयल कर लिया। अब ये सारा मिक्सर मैं इसमें ऐड करूँगी। जी मैंने अपना तमाम मिक्सर इसमें डाल दिया है। जी इधर मैंने पैन को गर्म होने के लिए रख दिया था ताकि क्विकली काम हो जाए। इसके ऊपर मैं अपना चूल्हा रखूँगी। पैन मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। अब मैं अपना ये मिक्सर इसके ऊपर रखूँगी और इसे मैं कवर कर दूँगी तकरीबन आधे घंटे के लिए। और इसे मैंने अच्छा किया और पैन की आंच मैंने स्लो कर दी है। जैसे कि आप देखें मकानी किचन में बनने जा रहा था केक, और वो अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो गया, आप देख सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं आपके मकानी किचन में बना है आज पीनट कोकोनट केक, जो अल्हम्दुलिल्लाह रेडी हो चुका है। इसे मैंने डिश आउट कर लिया है और मैं आपको चेक करवा सकती हूँ कि वो कितना सॉफ्ट और यम्मी सा बना है। और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना सॉफ्ट है, ये देख सकते हैं आप, देखें। और जो कोकोनट और पीनट का मज़ेदार से यम्मी सा टेक्सचर और टेस्ट, क्या ही बात है। लेकिन आपको मेरी आसान सी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।